कभी सोचा कि जब आप थक हार कर अपनी उंगलियों को ऐसे चटकाते हो तो ये वॉइस किसकी आती है और क्या ये उंगली छटकाना सेफ है? आइए जानते हैं। अब ये वॉइस आने के पीछे का रीजन है दोस्तों साइनोवियम फ्लूइड। ये हमारी बॉडी के जॉइंट्स के बीच ग्रीसिंग का काम करता है। अब एक्चुअल रीजन समझो। हमारी बॉडी के जॉइंट्स के बीच साइनोवियम नाम का एक फ्लूइड होता है जो कि उंगली पर प्रेशर आने पर बबल रिलीज करता है और यही बबल फूटकर उंगली चटकी ऐसी वॉइस सुनाई देती है। लेकिन क्या ये सेफ है? कई सारी रिसर्च कहती है कि अगर उंगली छटकाते टाइम आपको दर्द नहीं हो रहा तो ये सेफ है। दूसरी रिसर्च में डोनाल्ड नाम के एक बंदे ने 60 सालों तक एक हाथ की उंगलियां छटकाई और दूसरी हाथ की उंगलियां नहीं छटकाई। 60 सालों बाद दोनों हाथों में कोई भी फर्क नहीं पड़ा, जिससे पता चला कि नॉर्मल है और सेफ है।